मिस्टर अजमल, मिस्टर अजमल जी प्लीज पिक अप द कॉल, पिक अप द कॉल। मिस्टर अजमल जी, आपको किसी ने बेसब्री से फ़ोन किया है, प्लीज़ बात को समझें और फ़ोन को रिसीव करें। बहुत ही अर्जेंट बात करनी है आपसे मिस्टर अजमल जी, प्लीज़ पिक अप द कॉल, पिक अप द कॉल। बहुत ही बेसब्री से फ़ोन किए हैं, प्लीज़ बात को समझें और फ़ोन को रिसीव करें। प्लीज़ पिक अप द कॉल, पिक अप द कॉल। अजमल जी, आपको किसी ने दिल से याद किया है, बहुत ही अर्जेंट बात करनी है आपसे, प्लीज़ पिक अप द कॉल, पिक अप द कॉल।